भिवंडी शहरातील श्री साई सेवा चॅरिटेबल संस्था व कपिल पाटील फाउंडेशन द्वारा आयोजित श्रावणी पदयात्रा पालखी सोहळा साई मंदिर वरालदेवी भिवंडी ते श्री क्षेत्र शिर्डी पर्यंत पालखी काढण्यात आली आज शुक्रवार दिनांक नऊ ऑगस्ट दोन हजार चोवीस ते बुधवार दिनांक चौदा ऑगस्ट पर्यंत पालखी सोहळ्याचे आयोजन केले जाणार आहे या पालखीमध्ये सर्व साई भक्त शेकडोच्या संख्येने उपस्थित होते या पालखीमध्ये उपस्थित भिवंडी मनपाचे माजी सभागृह नेता सुमित दादा पाटील व श्री सेवा चॅरिटेबल चे विनोद पाटील यांच्या माध्यमातून भव्य पालखी सोहळ्याचे आयोजन केले होते तर या ठिकाणी वराळदेवी पद्मानगर परिसरातून व इतर या ठिकाणी साईबाबा पालखीचे दर्शन घेऊन साई भक्तांनी आशीर्वाद घेतले तसेच सुमित दादा पाटील व विनोद पाटील यांनी येणाऱ्या या, या पालखी सोहळ्यात सर्वांचे स्वागत सन्मान करून शुभेच्छा दिल्या आहेत साईबाबा चॅरिटेबल ट्रस्ट वराळदेवी बिवंडी और कपिल पाटील फाउंडेशन के माध्यम से आज ये साई बाबा की पालकी निकल रही है 2019 से कोविड से ये पालकी बंद थी हमारे भाई विनोद पाटिल हमारे पास आए और हमको कहा कि ये पालकी अभी वापस शुरुआत इस पालकी के अपने को करनी है पद्मानगर से तो इसमें जो भी सरकार है उनको लगा उसके लिए मैं उनको योगदान दिया और सभी पद्मानगर के सभी बड़े बुजुर्ग यहा नगर से के जी है संतोष जी है महेंद्र जी है निष्काम जी ये सभी समाज के अध्यक्ष हमारे पोता जी है पर उनकी और उनकी पूरी टीम और सभी लोगों के सहकार्य से, से आज यहाँ पद्मानगर से शिरडी तक ये पालकी निकल रही है मुझे बेहद खुशी है कि आज ये शाई भक्तों की सेवा करने का मौका विनोद पाटिल जी के माध्यम से आज मुझे प्राप्त हुआ उसके लिए मैं सभी का धन्यवाद खास करके उनका धन्यवाद देता हूँ कि इस पालकी में हमें उनमें उन्होंने शामिल किया और लोगों को सेवा देने की जो एक छोटी सी कोशिश है वो कोशिश को पूरा करने का और अंजाम देने का काम आज विनोद पाटिल के माध्यम से हुआ है तो आज तीन करीबन तीन सौ शाही भक्त इस पालकी में शामिल हुए ये पहला साल है ऐसे में समझता हूँ अगले साल से कुछ इम्प्रूवमेंट कुछ गलतियाँ ये पालकी से होगी तो वो सुधारने का काम ये पालकी के सभी मंडल के पदाधिकारी करेंगे ऐसे मुझे लगता है आज बहुत ही खुशी का माहौल पदमानगर में आपको दिखाई देगा कि कोविड के बाद से जो पालकी बंद हुई थी आज वो पालकी चालू करने का सौभाग्य हमें मिला उसके लिए मैं सभी का धन्यवाद देता हूँ और आभार व्यक्त करता हूँ ऐसे ही पदमा की एकता और अखंडता बरकरार रहने के लिए ये पालकी निकालना बहुत जरूरी था आज सभी समाज के बांधो यहाँ पे एक साथ आके ये पालकी का नियोजन आयोजन करके ये पालकी भिवंडी में मिसाल कायम करेगा ऐसे मुझे